मिस्टर जी, ये बिजनेसमैन, डॉक्टर, सियासतदान, जर्नलिस्ट या वकील या दानिश्वर कुछ भी नहीं। ये तो शायद पाकिस्तानी शहरी भी नहीं, क्योंकि ना इनके पास पासपोर्ट है ना आईडी कार्ड। शायद आप कहें कि ये क्या जाने, इनकी तो उम्र भी सिर्फ 5 साल है। शायद पास लोगों के लिए तो इनका वजूद ही नहीं, लेकिन आपके तो दिल में रहते हैं जहां आपने इन्हें जगह दी है। इस दर्द दिल के साथ मिस्टर जीम का आपके लिए एक पैगाम है, और वो ये कि कल तक पाकिस्तानी कौम सोची थी कि शायद अब गिरते संभलते वो मंजिल मुराद जिसके ख्वाब हमेशा से साथ देखा करते थे, शायद अब बहुत करीब आने लगी है। फिर क्या हुआ, यकदम हर समझ से उसकी तरफ उंगलियां उठने लगी। ये ठीक नहीं, वो ठीक नहीं, पाकिस्तान पाकिस्तान निशाना बनने लगा साजिशों का, झूठ का। कभी कोई कहता ये मुल्क दहशत गर्दों का गहवारा है, कोई कहता ये दुनिया का सबसे खतरनाक मुल्क है, इराक से भी ज्यादा खतरनाक, लबनान से भी ज्यादा खतरनाक। कोई कहता कि इसके न्यूक्लियर एसेट्स दहशत गर्दों की गिरफ्त में आ जाएंगे, कोई कहता ये मुल्क आखिरी सांसों पर है, ये टूट जाएगा, बिखर जाएगा, मिट जाएगा। लेकिन हमने अपना मुल्क मिटने के लिए नहीं बनाया था। हमारे मुल्क की मट्टी में हमारी माओं और बहनों और बेटियों के सजदे नक्शे, हमारे मुल्क में शिकस्त के खौफ को शिकस्त देने का अज़्म है। हमारा मुल्क एक था और एक रहेगा। हम वो कौम है जो कठिन वक्त में चट्टान बन जाते हैं, जो खुशियों में शुक्र करना जानते हैं, जो गम और सदमे की घड़ी में दुख बांटना जानते हैं। तो आज जब हर सम से काले बादल मंडला रहे हैं, आओ आज भी हम बिखरने से इनकार कर दें। इख्तलाफ बुरी चीज नहीं है, सवाल करना बुरी चीज नहीं है, इससे नए रास्ते निकलते हैं, इससे यकीन और पुख्ता हो जाता है। लेकिन एक दूसरे की राय का, सोच का एहतराम करो, एक दूसरे की नीयत पर शक मत करो। नई नस्ल की आंखों में चमकने वाले ख्वाब, एक छोटे से बच्चे की मुस्कुराहट में आने वाले कल का नखरा, इन ख्वाबों की हिफाजत करना हमारी कौम के एक एक फर्द का फर्ज है। इस बच्चे की खिलखिलाहट, मुस्कुराहट हमारी अमानत है। हमारी कौम को आगे चलना है, आगे देखना है, वहशत, खौफ और इबहाम के बारूदी धुओं से निकलना है, पाक फजा में सांस लेना है। एक दूसरे का साथ दोगे ना, हिम्मत है ना, हम सबको एक नया पाकिस्तान बुला रहा है। सुनो ये धरती क्या कह रही है, एक आवाज होकर बार बार कह रही है, सब मिलकर जियो, एक होकर जियो, एक होकर जियो।